अरे बच्चों, जल्दी चुप जाओ, आज फिर वो होने वाला है, जल्दी करो। जंगल के बीचों बीच आज एक अजीब हलचल थी। सब जानवर घबरा कर इधर उधर भाग रहे थे। कोई दरख्त के पीछे छुपा चीख रहा था, जूते, जल्दी चुप जाओ, जूतों की बारिश शुरू होने वाली है। उसी दौरान आसमान से ठक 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 की आवाजें आना शुरू हो गई। सब जानवर डर के मारे कांपने लगे और अगले ही लम्हे पटाख पटाख आसमान से पीले, नीले, गुलाबी और जामनी जूते बारिश की तरह बरसने लगे। जूते कभी किसी भालू की नाक पर गिरते, कभी किसी बंदर के सर पर, कभी किसी बकरी की सींग पर फंस जाते। हाय, फिर शुरू हो गई, खरगोश ने चीखते हुए कहा। यह जरूर गप्पी चिड़िया के गाने का कमाल है। और हाँ, वहीं एक टहनी पर बैठकर गप्पी चिड़िया अपनी मासूम लेकिन अजीब सी आवाज में गाना गा रही थी। चू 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 ची ची, गप्पी गाती, चीजें बरसाती। जैसे ही वो ये लाइन गाती, फटाम किसी ना किसी नई चीज की बारिश शुरू हो जाती। अब की बार जूते बरस रहे थे, कल लॉलीपॉप की बारिश हुई थी, उससे पहले बुलबुले बरस रहे थे। एक दिन रंगीन कागज की आंधी आई थी और एक दिन तो उल्टे लटकने वाले मोजे बरसे थे जिनमें से पुदीने की खुशबू निकल रही थी। ये जंगल दुनिया का कहीं भी नहीं था। ये था शोर शराबा जंगल, जहाँ पर चीज उल्टी सीधी होती थी और सब उल्टा सीधा करने की वजह थी गुप्पी चिड़िया। गुप्पी चिड़िया शरारती तो बहुत थी, मगर दिल की साफ, बातों की प्यारी और आवाज की, खैर आवाज की तो कुछ ना पूछे। जब वो गाती तो जंगल में अजीब सा जादू होता और आसमान से कुछ ना कुछ गैर मामूली बरसने लगता। कभी खिलौने, कभी लूडो, कभी टॉफी, कभी रंगीन फीते और कभी तो नरगिस फूलों से बनी टोपियाँ। लेकिन जानवर तंग भी थे और मज़े में भी। कश्ती की तरह बहती हुई चॉकलेट की बारिश भी हो चुकी थी। एक बार चलते हुए छोटे छोटे पैरों वाली कैंडी बरसी जो घूम घूम कर भागती थी। भालू आज तक पकड़कर नहीं खा सका। गप्पी चिड़िया चाहती थी कि सब इसे पसंद करें। वो सोचती, मैं कोई मामूली चिड़िया नहीं हूँ, मेरी आवाज़ में जादू है, क्यों ना सबको खुश किया जाए। लेकिन मसला ये था कि उसका जादू ज़्यादा ही हो जाता था। एक दिन जब वो खुशी खुशी गाना गा रही थी, आसमान से लंबे लंबे स्ट्रेच वाले रबर बैंड बरसने लगे। सब जानवर उनमें फंस गए और उछलते कूदते फिरने लगे। गप्पी, बस कर दो, हिरन चला उठा। हम जानवर हैं, जिम्नास्ट नहीं। गप्पी उड़कर नीचे आई और बोली, उफ, मैंने क्या कर दिया, मैं तो सिर्फ गाना गा रही थी। बंदर पीछे से बोला, और हम तो सिर्फ हंस रहे थे। सब हंस दिए, मगर गप्पी शर्मिंदा हो गई। वो सोचती रही कि उसकी गुलकारी सबके लिए मसला बन रही है। एक दिन आग में लिपटी हुई दोपहर थी। तेज गर्म हवा चल रही थी। सब जानवर अपनी झोंपड़ियों में छुपे बैठे थे। जंगल में पानी बहुत कम था। उसी दिन गप्पी चिड़िया उदास थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो गाना गाए भी या ना गाए। मगर उसी शाम जब वो अकेली बैठी थी, उसने आहिस्ता सा गीत गाया। उसकी आवाज कांप रही थी। छू छू थोड़ी सी बारिश आ जाए, छू छू थोड़ी सी बारिश आ जाए। और अगले ही लम्हे बादल गरजे। आसमान से ठंडे मीठे तबक तबक करते बादल के बबल्स बरसने लगे। ये बबल्स पानी से भरे हुए थे। जो जानवर भी हाथ बढ़ाता, उसके हाथ में ठंडा पानी भरा बबल आ जाता। पहली बार गप्पी के गाने ने जंगल की मुश्किल ख़त्म कर दी थी। सब जानवर उसके पास आए। हिरन ने कहा, गप्पी, आज तुमने जान बचा ली। बकरी ने कहा, तुम तो जादुई हो। खरगोश ने तो खुशी में 3 कलाबाजियाँ लगाई। गप्पी पहली बार वाकई खुश हुई। उसे लगा कि उसका गाना किसी के काम भी आ सकता है। गप्पी ने सोचा कि अब वो अपने गाने का इस्तेमाल अच्छाई के लिए करेगी। इसीलिए अगले दिन उसने पूरा जंगल इकट्ठा किया। मैं आज एक नया गाना गाऊंगी, लेकिन सब तैयार रहना। जानवर घबरा गए। ओ नहीं,
ये ना हो कि इस बार दरख्तों के ऊपर भागते हुए अनानास बरसने लगे। गप्पी ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं, इस बार मैंने सोच लिया है, मैं सिर्फ मुफीद चीजें बरसाने की कोशिश करूंगी। फिर उसने आंखें बंद की और गाना शुरू किया। चू चू हंसी की बहार, मजे की फवार, चू चू हंसी की बहार, मजे की फवार, हंसी की बहार, मजे की फवार। आसमान चमका। बच्चे चिल्लाते हुए बोले, क्या बरसेगा? लड्डू, चिप्स या बैंड या भागती कैंडी? फिर फुवाक। आसमान से छोटे छोटे प्यारे मज़ेदार रंगीन मुस्कुराते हुए खिलौने वाले बादल बरसने लगे। ये बादल बेहद नरम थे। बच्चे इन पर बैठकर उछलते। जानवर इनसे खिलखिलाकर हंस पड़े। कोई इनको लात मारता, वो ऐसे लूटा खाते जैसे जेली हो। इस बार जंगल की सबसे कीमती चीज़ बरसी थी, खुशी। 2 हफ्ते बाद अचानक एक खौफनाक चीज़ हुई। चुपचाप आहिस्ता आहिस्ता आसमान सुर्ख होने लगा। परिंदे उड़कर भाग रहे थे। हवा में बेचैनी थी। और फिर जंगल का सबसे खतरनाक ताकतवर जानवर गुड़गुड़ रीछ वहां आ गया। गुड़गुड़ रीछ गुस्से से बोला, मुझे ये जादू पसंद नहीं, ये मेरे आराम में खलल डालता है। बंद करो ये सब, वरना मैं सब कुछ तोड़ दूंगा। सब जानवर कांपने लगे। गप्पी भी डर गई। रीछ ने धार कर कहा, अब अगर तुमने एक बार भी गाया तो। जानवरों ने सोचा, क्या गप्पी अब कभी नहीं गाएगी? क्या जंगल फिर बेरंग हो जाएगा? दिन गुजरते गए। जंगल उदास होने लगा। कोई हंसी नहीं रह गई थी, कोई खिलखिलाहट नहीं, कोई बबल्स, कोई रंगीन कागज, कोई खिलौने वाले बादल नहीं। सबको गप्पी की कमी महसूस होने लगी। आखिरकार गप्पी ने कहा, मैं अपने दोस्तों के लिए गाना गाऊंगी। अगर रीछ नाराज होता है तो हो जाए, लेकिन मैं खुशी वापस लाऊंगी। सब जानवर उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हुए। हम तुम्हारे साथ हैं, खरगोश बोला। गप्पी ने एक गहरी सांस ली, ऊपर आसमान की तरफ देखा और फिर गाया, छू छू दिल की खुशी सबकी भलाई, छू छू दिल की खुशी सबकी भलाई, छू छू। आसमान चमका। जानवरों ने धड़कते दिलों से इंतजार किया कि इस बार क्या बरसने वाला है। फिर पुटाख आसमान से बारिश हुई, छोटे छोटे दिलों वाली रोशनी की। ऐसी नरम, ऐसी खूबसूरत, ऐसी प्यारी रोशनी कि जो भी जानवर इसके नीचे आता उसका दिल हल्का, नरम और खुश हो जाता। गुड़गुड़ रीछ भी उसी रोशनी के नीचे आ गया। उसकी गुस्से बड़ी आंखें नरम होने लगी। उसने हिचकिचाते हुए कहा, ये तो बहुत अच्छा लगता है। ओह, मैंने तो कभी ऐसा महसूस नहीं किया। गप्पी मुस्कुरा कर बोली, देखा, ये जादू नुकसान कर सकता है, लेकिन अगर सही इस्तेमाल हो तो सबके दिल बदल सकता है। रीछ शर्मिंदा हो गया। मैंने तुम्हें डराया, माफ कर दो। तुम मेरे जंगल में खुशी लाती हो, तुम गाती रहो। और उसी दिन से रीछ भी गप्पी के गानों का सबसे बड़ा फैन बन गया। गप्पी चिड़िया अब सिर्फ मज़े के लिए नहीं गाती थी, वो सोच समझ कर गाती थी। उसके गीत अब जंगल में दोस्ती, मदद, हंसी, खुशी और मोहब्बत की बारिश बरसाते थे। और जंगल में सब जानवर खुशी से झूमते रहते थे। ये कहानी हमें ये सबक सिखाती है कि अगर हमारे पास कोई ख़ास सलाहियत हो तो उसे मजाक में बर्बाद करने की बजाय लोगों के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि खुशी बांटने से बढ़ती है।